ने एक बार फिर अचानक करवट ले ली है। चमोली जनपद में रविवार को ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी हुई, जबकि निचले क्षेत्रों में बारिश से ठंड बढ़ गई। गोपेश्वर में बारिश के साथ कुछ देर के लिए ओलावृष्टि भी हुई, जिससे जनजीवन प्रभावित रहा। मौसम विज्ञान केंद्र और IMD के पूर्वानुमान के मुताबिक उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, चमोली, बागेश्वर और पिथौरागढ़ जिले में हल्की बारिश और बर्फबारी की संभावना बनी हुई है। 3000 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फ गिरने के आसार ज्यादा बताए गए हैं। बद्रीनाथ धाम, हेमकुंड, साहिब, रुद्रनाथ, नंदा घुंटी, नीति और माना घाटी में ताजा बर्फबारी दर्ज की गई है। वहीं आंधी तूफान के चलते बद्रीनाथ हाईवे पर बिरही के पास चीड़ के पेड़ गिरने से करीब 1 घंटे तक यातायात ठप रहा। हालांकि समय रहते रास्ता खोल दिया गया और किसी बड़े हादसे से बचाव हो सका। मौसम विभाग ने पहाड़ी इलाकों में यात्रा करने वालों को सतर्क रहने की सलाह दी है। ब्यूरो रिपोर्ट, जनखबर।